कोयलांचल में सोमवार मौसम ने अचानक करवट ली। तेज बारिश और ओलावृष्टि ने जनजीवन को प्रभावित कर दिया। दिन में ही अंधेरा छा गया और सड़कों पर सन्नाटा पसर गया। समय होने से पहले ही रात हो गई। तेज आंधी और बारिश के कारण मौसम सुहाना हो गया। करीब 4 बजे देखते ही देखते पूरे आसमान में काला बादल छा गया और जोरदार बारिश के साथ ओलावृष्टि गिरने लगी। वहीं मौसम विभाग बंगाल की खाड़ी में उठे निम्न दाब को देखते हुए धनबाद को लेकर रेड अलर्ट जारी किया था। आंधी और बारिश के कारण कई इलाकों में बिजली गुल गई, कई जगहों पर पेड़ गिर गए। साथ ही कई इलाकों के निचली सतह में पानी का जल जमाव का स्थिति भी बन गई है। बाबा शांत